तो हेलो गाइस, गुड इवनिंग। अभी निकल रहे हैं बस हम यहाँ से, फ्रेंड्स के पास जा रहा हूँ। बॉन फायर का प्लान है अभी तो। फाइनली बड़े दिनों बाद गाड़ी में व्लॉग बना रहे हैं, क्योंकि गाड़ी आ गई तो बना रहे हैं व्लॉग। निकल जाएगी आराम से, निकल गई। चलो भाई, हम मिलते सीधा बॉन फायर पे। भाई बॉन फायर करने बैठे हम लोग। यहाँ पे दिक्कत अभी है कि पहले बॉन फायर करना भी तो ज़रूरी है, सारा सेटअप इसका ज़रूरी होता है। पहले सेटअप में टाइम लग रहा है सबसे ज़्यादा। कपूर डाली जा रही है, देखो, गुड थिंग्स टेक टाइम। गुड थिंग्स टेक टाइम। भाई फाइनली इसने आग पकड़ लिया लकड़ियों ने। अब आएंगे मजे। कोयला डाल लो भाई। रात को चले गए, कहाँ जाएगा? ट्रेन चलते हैं। इतनी भाई, इतनी भी हमारे अंदर चुल नहीं। क्या है उधर? नहीं भाई, जो भी वट एवर, इतनी भी चुल नहीं हमारे अंदर की। हम आधी रात को का चढ़ावा, शरारत सिखावा, जदों नैना लड़ावा। हल्का हल्का ऐसा फिरा कोटदानी डैम किथे आ, मैं बड़ा बीस्ट, मैं बड़ा बीस्ट। फेल हो जने आ भाई मते गोरीए, हट दिया टाइम ना तू मते गोरीए, करना सवाल साडी सासरी अकाल ते। तो भाई गाड़ी में बैठ गए वापस। तो भाई गाड़ी में बैठ गए वापस। बॉन फायर हो गया, बस यहाँ से निकलेंगे। कुछ खाने पीने जाएंगे यहाँ से बस। ऐसा है, इतना झूठ बोलता है बंदा। मेरे को कहता भाई तू मेरे साथ गया था, तूने 2 प्लेट खाई है। 1 प्लेट ली थी मैंने, मैक्सिमम उसके आधी और ली होगी। अभी फोन करता उसको। मैंने 2-3 प्लेट खा ली भाई ने। चलो कल बात करा दो। करा दियो। 3 प्लेट मोमोज खा गया। 3 प्लेट कौन खाता है भाई? तू ही खाता जानवरों की तरह। 3 प्लेट मैंने 3 प्लेट मैंने अपनी नहीं कही थी यार। और सोच इसका क्या है, चिकन मोमोज का क्या है? प्री वर्कआउट। पतला बलौरी ओदे नैन नैन गल चुम के उलारे ओदे नैन नैन गला कर दी शायद तो मिठियां, जिन्हें मेरा दिल लुटिया ओहो, जिन्हें मैनू ओ भाई भाई रेडार बोर्ड लगा के जब जाता हूँ। चलान तो मेरा भी कभी नहीं आया, बस हाईवे पे एक बार ही आया। भाई नो फोटोग्राफी लिखा है, हम वीडियो बना रहे हैं यार। और क्या, फोटोग्राफी बना भाई, वीडियोग्राफी बना नहीं है। लिमिट कितनी है? खाली सड़क पे धीरे करती है। लिमिट 80 की है भाई। लिमिट तो देखने से पहले पे ऐसी भगा लूँ मैं। लिमिट का करना क्या है? कैमरे लगे यार दूसरी मीटर पे, ये देख। चल भाई टाटा लैंड हो गया। जोकरी आ गया यहाँ से, इसको तरती रहा जोकरी आ गया। भाई गुड़गांव एंटर करें, हमने स्मॉल भी बंद हो रखा है इस टाइम पे। टाइम भी तो देख, 140 ज़्यादा टाइम पे हुआ है। ज्यादा थोड़ी हुआ है भाई। 1:40 सुबह के तो है यार। तेरे सोने के टाइम से 3-4 घंटे तो लेट है। बस और क्या है। क्यों नहीं आ रहे? 10-11 बजे सोते हैं भाई हम। क्यों नहीं आ रहे? क्यों नहीं आ रहे व्यूज? कहाँ है व्यूज? देख क्यों व्यूज निकल जाएंगे सारे भाई। दिखाओगे तो व्यूज आ। अभी मिलते व्यूज, वो तो मिस कर दिया। अभी व्यूज मिलते, वो मिस हो गए। डेकोरेशन दिखाओ, पता नहीं कैसे चलाते यार। मैं तो कह रहा हूँ। अरे लग गई, कोई बात नहीं। गाइस डेकोरेशन देखो।
गाइस डेकोरेशन देखो गाइस, आगे कोई बात नहीं, आप डेकोरेशन देखो गाइस, डेकोरेशन व्यू व्यू सौरव जोशी व्लॉग्स। ये बकवास कर रहा है जैसी अरेंज मैरिज आया लाइव ऑन। डेकोरेशन बढ़िया हो रखी है फॉग के साथ, सॉरी स्मोक के साथ। गुड़गांव पहुंच गया खाने की जगह पे अपना, अब यहाँ पे बैठ के पहले खाएंगे फिर जाएंगे आगे घर वापस ही जाएंगे यहाँ से फिर। भाई गुड़गांव में मार्केट पहुंच गया अपन, सेंट्रल प्लाजा ये खुला रहता रात भर, खाने पीने के लिए यही है, और रात को कुछ खाने आ जाओ। यहाँ पे जलेटो भी मिलती है। तो भाई यहाँ पे मोमोज पे आए थे अभी, क्या उठाया हमने यहाँ से, वेज फ्राइड राइस विद चिली पनीर ना, ये याद नहीं क्या उठाया। यहाँ पे हंगामा बता रहे पीछे, चलेगा अभी तो। क्या है हमारा मील, चिली पनीर और वेज फ्राइड राइस के बाद। भाई बहुत ही बकवास खाना था, वाहियात, बिल्कुल ही वाहियात, बहुत ही घटिया। कच्चे फ्राइड राइस थे, पता नहीं क्या फ्राइड राइस थे, गंद। मोमोज तो इन्होंने खाए भाई, पता नहीं क्या खाए, मैं तो कभी पसंद नहीं इसके मोमोज। कर लिए मुश्किल से डाइजेस्ट, मुझे तो लग रहा है उसको डाइजेस्ट भी नहीं हुआ, तनिष को भागता गया वो। तभी बड़ी लेट आ रहा है शायद। वो तो दूर तो है वैसे तो, ये थोड़ा यहाँ से बिल्कुल एंड है ना, ये वाला एंड, यहाँ से ऊपर फर्स्ट फ्लोर पे है वो वॉशरूम। चलो भाई अब घर चलते हैं, बस यहाँ से हो गया काम भी हमारा। कोई पता नहीं भाव मोमोज का क्या स्वाद है ना भाई, मुझे नहीं पता, मना कर रहा था। इससे अच्छा तो अंदर से वो चाप खा लेते, इससे अच्छा तो ये सबवे खा लेते। मैं तो कह रहा था भाई सबवे इज बेस्ट एट लेट नाइट। अरे मैंने तो बोला था इनको बिरयानी ब्लूज खा लो, इन्होंने ये शुरू हो गया कि वो। तू बता, तेरे को लग रहा है यार एक बात बता ना, बिरयानी ब्लूज कहा था, सामने जो दिख रहा है हम तो वहीं जाएंगे ना अभी, अंदर उसके मॉल में क्या है क्या पता, क्या पता तो कर लेते, क्या जाता है। चेक करने वाली बात नहीं है ना, हमें जो दिख रहा है बाहर से वहीं जाओ ना यार। खा तो मैं भी लेता था। अब जो चीजें सामने दिखी वो तुमने खाई नहीं। लो भाई पटेल नगर पहुंच गए, बिल्लो को ड्रॉप करके सीधा घर। अंदर कौन सा कैमरा है,